हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आज देखिए मैं अपना मशीन गैरेज में लेके आया क्योंकि थोड़ा आज बारिश में बैठा हुआ तो मेंटेन अपना करना है। तो आप लोग के इस वीडियो के माध्यम में बता रहा हूँ। मेरा बकेट का काम है, थोड़ा मशीन का स्टेबलाइजर का काम है। उसके बाद अपना डिपर सिलेंडर है, उसका काम है। उसके बाद धड़ी का काम है और लोडर का भी काम है और अपना कांच फुटी है, उसका भी काम है। इस वीडियो में यहीं तक बताता हूँ आप लोग को।